फ्रेंड्स देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारे स्पिनर हैं। ये देखो इसको मैं घुमा के दिखाता हूँ। तो ये चीज़ें हैं यहाँ पे, बहुत सारे डिज़ाइन हैं यहाँ पे, दिखाता हूँ। एक ये है, ये देख सकते हो आप यहाँ पे, ये भी है। तो ये देख सकते हो ब्लेड वाला, और इसकी मैं दिखाता हूँ इसको खोल के, ठीक है। ये इस तरह का है, देख सकते हो 40 रुपीज़ का एक है। और ये मेरे को मेटल में लग रहा है, ये मेटल का है। ये देख सकते हो आप लाइट वाला है, तो 70 रुपीज़ का है थोक में। और ये लाइट है, इसमें 3-4 कलर है इसमें, ठीक है। ये इसको ऐसे दबाना है, प्रेस करना है। लाइट वाले कौन से हैं? अच्छा बटन है ये देख सकते हो 40 रुपये, ये 40 रुपये इसमें बटन है। और ये चीज़ें बहुत सारी चीज़ें हैं, 35 रुपीज़ में आ चुका है इनका रेट। और ये देख सकते हो ये 100 रुपये का है। कलर में नहीं, एक के अंदर 3 कलर 50 पीस है। ग्रीन, ये मेटल में है ना? वाइट। ये हल्का मेटल में है। वो कितने का है? इसका इफेक्ट अलग ही नज़र आ रहा है, देख सकते हो काफ़ी अच्छा है। और 50 पीस ये देख सकते हो ये भी 60 रुपीज़ का है। ये 60 रुपये इसका बता रहे हैं, 60 रुपये का 60 कलर ये मिल जाएंगे आपको, ठीक है। स्पिनर 20 रुपीज़ का ये है। इसको 70 का बता रहे हैं। ये मेटल में है ना? ये मेटल में नहीं है, बट ये 70 रुपये ये मेटल में है। और बैटमैन का है, इसमें कलर ये भी है, ठीक है। ये आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। हाँ हेलो। और ये है एक, ये सबसे सस्ता लग रहा है मेरे को, 35 रुपीज़। तो यहाँ से कितने का है भैया? ये कितने का बताया? 70 रुपये का है। 70 रुपये। अरे 50 पीस का। ये कितने का था? ब्लूटूथ है इसमें। और स्पीकर यहाँ देख सकते हो, अगर आपको मोबाइल के गाने बजाने हैं इसमें तो वो चीज़ ये है, यहाँ से देख सकते हो। ये पावर सॉकेट है यहाँ पे, और बिल्कुल नई चीज़ है ये। तो ये देख सकते हो ब्लूटूथ वाला है, और 350 इसकी कॉस्ट है। और स्पीकर ये रहा, ऐसे वाला नहीं मिलेगा भाई। ये घूम रहा है, ठीक है। और ये इसमें बटन है यहाँ पे पावर वाला। इन्हीं में है क्या ये? इसकी भी